हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। ये मेरे पास आईफोन 11 है और इसमें मुझे ना लो साउंड की काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है। आपके पास कोई सा भी फ़ोन है, पुराने से पुराना मॉडल है, नए से नया मॉडल है, कोई सा भी मॉडल है, आपको दो स्टेप बताऊंगा आपको कि आपको लो साउंड है वो आप किस तरीके से जो है फिक्स कर सकते हो। हमारे जो है राइट वाला स्पीकर एंड ऊपर वाला स्पीकर में दोस्तों काफ़ी ज़्यादा लो साउंड जो है प्रॉब्लम आने लग जाती है। मुझे जो iOS 17 इंस्टॉल करने के बाद आई है, तो वो मैंने किस तरीके के साथ फिक्स किया है वो आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लीजिए जरूर सब्सक्राइब, ताकि आपको हर एक न्यू वीडियो की अपडेट मिलती रहे। तो बिना किसी देर के साथ वीडियो कर लेते हैं शुरू। तो सबसे पहले आपको एक मैं बताऊंगा स्टेप, वो आपको दोस्तों यह आपको 5 से 6 मिनट आपको दोस्तों लगातार आपको दोस्तों करते ही रहना है। फिर आपको ये प्रॉब्लम जो है 50% आपकी फिर फिक्स हो जाएगी। और आपको जो 50% मैं आपको बाद में जो सेकंड स्टेप बताऊंगा उसमें 50% फिक्स हो जाएगी। तो आपको करना क्या है कि आपको एक ब्रश ले लेना है, जैसे टूथब्रश। आपको जैसे कि मैंने ये ली है टूथब्रश, मैंने इसको जो है बाय किया है 10 रुपीज़ का। किसी भी दुकान से आपको बोल देना कि आपको सिंपल सा चाहिए, वो आपको दे देंगे 10 रुपीज़ या फिर 15 रुपीज़ का मिल जाएगा आपको। सिंपली आपको इस तरह का ब्रश ले लेना। आपको इसके जो है ब्रेडल्स चेक कर लेने कि आपकी वो अच्छी तरीके से जो है ऊपर की तरफ होनी चाहिए, आपके जो है मुड़े वगैरह ना हो, जिसके साथ आपका ये काफ़ी ज़्यादा हार्ड होगा एंड आपको ये आपके स्पीकर साफ़ करने में आप काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। आपको इस ब्रश को लेने के बाद आपको हर घर में आपको जो है एसीटोन या फिर कोई सा भी हमारे पास होता है पेट्रोल वगैरह आप ले लेना। पेट्रोल से आप अपने ब्रश को डिप करके फिर आपको अच्छी तरीके से स्पीकर को जो है साफ़ कर लेना। आप माइक भी कर सकते हो, वो आपकी इच्छा है। अगर आपको प्रॉब्लम आती है तो आप कर लेना। आपको इस तरीके के साथ आप तीन चीज़ें आपको जो है चार्जिंग पोर्ट भी आप साफ़ कर लेना। आपकी इच्छा है, आपको जो है बहुत ही बेहतरीन तरीके के साथ आपको जो है इसको करते रहना है। लगातार आपको 5-10 मिनट भी आप कर सकते हो, वो आपकी मेहनत है। तो वो आप किस तरीके के साथ जो है इसको साफ़ करते हो, आपको अच्छी तरीके के साथ करना इसको। अगर आपकी डस्ट वगैरह इसमें ज़्यादा है, धूल मिट्टी इसमें जमी हुई है, तो आप कोई सी भी तीखी चीज़ ले लेना या फिर आप कोई सी भी पिन वगैरह ले लेना, उसको आप जो है पंपिंग ले लेना। मैं आपको रिकमेंड करता हूँ। उसके साथ जो है आप इसमें जो है हमारे स्पीकर्स हैं, इसमें दोस्तों आप बड़ी अच्छी तरीके से नॉर्मल तरीके के साथ आप इसको साफ़ कर लेना। फिर आपकी ये प्रॉब्लम जो है फिक्स हो जाएगी। आपको जो है बड़ी अच्छी तरीके के साथ इसको जो है फिक्स कर लेना है। जब भी आप इसको पेट्रोल वगैरह या फिर एसीटोन थिनर वगैरह के जिसमें भी डिप करोगे तो आपको इसको बड़ी ही अच्छी तरीके के साथ इसको जो है कर लेना है। आपको आप ध्यान रखें कि आपका ये स्पीकर जो है क्रैक ना बिल्कुल भी ज़्यादा हो एंड आपको जो है प्रॉब्लम आके ये फिक्स हो जाएगी। तो आपको 50% इस तरीके से करने के बाद आपको एक सेटिंग्स बताता हूँ। आपको सिंपली सेटिंग्स में चले जाना एंड देन आपको स्क्रॉल अप करना है। म्यूजिक वाला सेक्शन आपको ढूंढ लेना है एंड आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगी इक्वलाइजर की, उस पर आपको क्लिक करना है एंड आपको यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगी लेट नाइट की। उस पर आपको जो है क्लिक कर आपको यहाँ पर आप अपना कोई सा भी सॉन्ग प्ले कर लेना। आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएंगे। आपको जो है ये ऑप्शन इनेबल करने के बाद आपको डिफरेंस देखने को मिला या फिर नहीं देखने को मिला, तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो आपको इस दोनों स्टेप के साथ जो है आपकी प्रॉब्लम फिक्स हुई है या फिर नहीं हुई। तो जो है मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी वीडियो को जरूर लाइक करना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस, थैंक्स सो मच।